वार्निंग, इस वीडियो को समझने के लिए दिमाग की ज़रूरत है, तो अगर आपको लगता है कि आप इस काबिल हैं तभी इस वीडियो को देखना। हे गाइस, दिस इज सार्थक एंड यू आर वाचिंग मोडेक्स टेक। सो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे आईपीसी के बारे में। जी हां, आपने सुना होगा कि राइजन की जो थर्ड जनरेशन है उसकी जो आईपीसी है वो राइजन के सेकंड जनरेशन से ज्यादा अच्छी है, और जो सेकंड जनरेशन की आईपीसी थी वो फर्स्ट जनरेशन से ज्यादा अच्छी थी। तो आखिर यार ये आईपीसी होती क्या है, आइए चलिए जानते हैं। इस वीडियो के अंदर हम इस चीज के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को अब हम शुरू करते हैं। सो गाइस, यार मेरे चैनल के ऊपर ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में ही बात करी जाती है, तो अगर आप लोगों का भी इंटरेस्ट है इन्हीं सब चीजों के अंदर तो डेफिनेटली करो चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दबाओ उस बेल आइकन को भी, ताकि मैं फ्यूचर में जो भी नई वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं हमारे इस वीडियो के स्पॉन्सर के बारे में, जो कि है windowkey.in। अगर आप चीप में विंडो कीज को बाय करना चाहते हैं तो आप विजिट कर सकते हैं windowkey.in को, जहां से आप OEM की को बाय कर सकते हो। सिर्फ 750 रुपीज में आपको कूपन कोड अप्लाई करना है mod 250। तो अगर आप कोई भी चीज उस वेबसाइट से जाके परचेस करोगे तो आप mod 250 कूपन कोड का यूज कर सकते हो टू गेट एन एडिशनल डिस्काउंट ऑफ ₹250। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट की लिंक और कूपन कोड मिल जाएगा। आप में से जितने लोग इंटरेस्टेड है जाके चेकआउट कर सकते हो। तो हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारे मेन टॉपिक के बारे में कि आखिर यार ये आईपीसी होती क्या है। तो देखो, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि इससे पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जो की थी कि क्लॉक स्पीड्स होती क्या है। तो इस वीडियो को समझने के लिए पहले आपको देखना पड़ेगा कि आखिर क्लॉक स्पीड्स होती क्या है। तो उसकी लिंक मैं आप लोगों को ऊपर आई बटन में दे दूंगा, तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हो। तो अब बात करते हैं आगे। तो देखो, मैंने आपको बताया था कि देखो जो क्लॉक स्पीड्स होती हैं वो ये होती है कि जो हमारा प्रोसेसर है वो 1 सेकंड में कितनी साइकिल्स को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। और जो हमारी आईपीसी होती है उसकी पहले मैं फुल फॉर्म बता देता हूं, वो होती है इंस्ट्रक्शंस पर साइकिल। थोड़ा आप रिलेट कर पाए ना इन दोनों बातों को। देखो, इंस्ट्रक्शन पर साइकिल से हमें यह समझ में आ रहा है कि एक साइकिल में इंस्ट्रक्शन पर साइकिल, एक साइकिल में कितने इंस्ट्रक्शंस जो होंगे वो हमारे एग्जीक्यूट हो जाएंगे। तो क्लॉक स्पीड मैंने आपको बताई थी, क्लॉक स्पीड में क्या होता है, एक सेकंड में कितनी साइकिल एग्जीक्यूट हो रही है, और आईपीसी होता है कि एक साइकिल में कितने इंस्ट्रक्शंस एग्जीक्यूट हो रहे हैं। तो कुल मिला के हम ये कह सकते हैं कि अगर किसी प्रोसेसर की आईपीसी ज्यादा है तो वो एक ही साइकिल के अंदर ज्यादा इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट कर देगा, ज्यादा टास्क को कंप्लीट करेगा और ज्यादा एफिशिएंट होगा। तो एक साइकिल के अंदर वो ज्यादा चीजों को सॉल्व कर पाएगा, ज्यादा टास्क को कंप्लीट कर पाएगा, इसलिए वो प्रोसेसर ज्यादा अच्छा माना जाएगा। तो अब आपको आ गया होगा आई होप समझ में कि आईपीसी भी क्या होती है, और इससे पहले बेस क्लॉक और बूस्ट क्लॉक वगैरह ये सब चीजें मैं बता ही चुका हूं आपको। तो कुल मिला के आपको एक चीज और समझ में आ गई हो कि यार जो क्लॉक स्पीड्स होती है ना, कि भाई मेरा प्रोसेसर तो 4.2 गीगाहर्ट्ज के ऊपर चल रहा है। कोई आप कई बार ये चीज नोटिस करना कि जो पुराने 4.2 गीगाहर्ट्ज के प्रोसेसर हुआ करते थे और जो नए 4.2 गीगाहर्ट्ज के प्रोसेसर है, दोनों में बहुत ज्यादा फर्क होता है परफॉर्मेंस में, बहुत ज्यादा। और ये जो फर्क आता है ना, ये आईपीसी की वजह से ही होता है, क्योंकि इसकी आईपीसी ज्यादा है। जो नया वाला प्रोसेसर है ये क्योंकि अच्छी तरीके से मतलब और रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके इसकी आईपीसी को बढ़ाया गया है, तो ये एक साइकिल में ज्यादा इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करेगा, तो ये ज्यादा एफिशिएंट है, ज्यादा फास्ट माना जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं कि यार ये जो आईपीसीज होती है हम इनको नापते कैसे, हमें पता कैसे चलता है कि हमें इतनी % आईपीसी का इंक्रीमेंट मिला है इस बार। अगर मैं मान लो राइजन की सेकंड जनरेशन लेता हूं और राइजन की थर्ड जनरेशन लेता हूं, तो आईपीसी हम नापेंगे कैसे कि कितनी बड़ी है, ठीक है। अब हम सबसे पहले नापने के लिए करेंगे ये कि दोनों ही प्रोसेसर्स को सेम फ्रीक्वेंसी के ऊपर चलाएंगे, एकदम फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी। मान लीजिए हमने 3.8 गीगाहर्ट्ज के ऊपर दोनों प्रोसेसर्स को चलाया, ये भी 3.8 गीगाहर्ट्ज के ऊपर चल रहा है, ये भी 3.8 गीगाहर्ट्ज के ऊपर चल रहा है, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, दोनों को सेम टास्क देंगे, सेम टास्क दोनों को एग्जीक्यूट करना है। तो जो प्रोसेसर ज्यादा जल्दी करेगा, ऑब्वियसली जो नया वाला प्रोसेसर है, जो उससे मतलब और रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके जो एक नया प्रोसेसर बनाया गया है अगली जनरेशन का, वो ज्यादा बेटर परफॉर्म करेगा ऑब्वियसली। बट वो कितनी जल्दी परफॉर्म कर रहा है और कितना ज्यादा मतलब उससे एफिशिएंट है, हम इस चीज से कैलकुलेट कर लेते हैं कि वो कितना जल्दी उस टास्क को कंप्लीट कर पा रहा है इन कंपैरिजन टू पुराना वाला प्रोसेसर, ठीक है। तो आपको अब अच्छी तरीके से समझ में आ गया कि यार ये आईपीसी क्या होती है, जो कि होती है हमारी इंस्ट्रक्शंस पर साइकिल। और क्लॉक स्पीड्स मैंने आपको बताई दी है कि एक सेकंड में जो हमारा प्रोसेसर है वो कितनी साइकिल्स को कंप्लीट करता है, और आईपीसी होती है कि एक साइकिल में कितने इंस्ट्रक्शंस एग्जीक्यूट होंगे। बहुत सिंपल है, इतना बहुत ज्यादा भी मतलब आपको सोचने वाली बात नहीं है इसके अंदर। तो आई होप ये वीडियो आपको काफी ज्यादा अच्छी लगी होगी और हेल्पफुल भी लगी होगी, और वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि यार वीडियो बनी है बहुत ज्यादा कमाल की। मैं मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।